तो भाई तुम्हारा भाई ले आया तुम्हारे लिए बकचोदी वाला पबजी। भाई साहब, जाते हुए मेरे इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना और पूरी वीडियो देख के जाना। Form up on me. बूस्टर से जा 2 नंबर बता अवतारते साथी ठोक डाल सकते अच्छा मिनी डायनामो है। रुक जा इसको मरने देना इसी से एक्सपेक्ट करके खेले डायनामो केडी बढ़ेगी बे मजबूत समझा रैंक तो नहीं बढ़ेगा केडी बढ़ेगी। एक मोबाइल और छीन लेता हूँ क्या गुड्डू को पैसा ऐसा हो जाएगा तो फिर डायनामो भी अपने को नहीं मार पाएगा बच्ची। नहीं बोल रहा पैसा दे
पैसा मिल जाएगा उसको तो। बचा लेना 2 नंबर गाड़ी रहा है वो। 2 नंबर बहुत दूर है वो। जा मार पसंद। खुदा उतर दो। अरे वहाँ कदम कौसर दोनों को नॉक कर दिया बच्ची। अबे मर जाएगा ये तो ये गाड़ी से उतर ही नहीं जाता। अच्छा वो हम लोग के मोबाइल में ऐसा नहीं चला, हम तो ये दे देते। जब से इधर भागा ना बंदूक की गोली मिली नहीं बच्ची। अभी तक का तो 10 किल कर देना चाहिए। घूम घूम के मारना चाहिए, खाली गाड़ी से घूम सकते पर बंदे लोग गाड़ी ले उल्टा खड़ा कर रहा है। बेइज्जती करा रहा है। उठना फाड़ नहीं कर रहा हूँ गाड़ी ऊपर लाके खड़ा करना चाहिए ना। इसकी स्कोर को ढूंढना, उसकी स्कोर को ढूंढना। 4 जनों में क्या कर रहा हूँ इधर ही नागिन बना रहा था अपना हिजरत। जब वो भाग रहा था क्या बोर्ड भाग रहा था तो इधर ही दौड़ाया था हिजरत। उस दिन ऐसा ऐसा बोर्ड भाग रहा था तो ऐसा ऐसा दौड़ाया। अबे देख तेरे अबे तो क्यों खेलने जा रहे हो बाहर से? अबे रुकना बे, अभी तीनों जन साथ में खेलेंगे ना। क्या करने जा रहे हो? ट्रेडिंग आर्केड। Form up on me. ये मर ही नहीं रहा है। रुकना अबे मर जाना पे हो गया ना 2.5-3 किल हो गया। हाँ अबे बच्चे एक काम कर, गाड़ी ले बंदे लोग को ढूंढ दे। वही कर रहा हूँ ना, ढूंढ रहा हूँ। तो गाड़ी से ढूंढना फटाफट मिल जाएंगे ना। इधर कब तक भागे? अपने जेब में बम निकाल के रख लेना। अबे बिना गन का भाग ना, अबे थोड़ी ना तेरे पूरे लोग मिल जाएंगे फटाक से नॉक कर देंगे। हम लोग का मोबाइल थोड़ी ना फुट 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 मारेंगे तेरे को। हम लोग वायरल भी मिल गए क्या? भाई गाड़ी तो चल, गाड़ी इतना महंगा खरीदो तो कागज की बड़ी खराब होती है। इसको चलने नहीं आता। सही बोले। यहाँ तो तुरंत हाथ मार दिया तुरंत चलने लगी। ऐसा उल्टा हाथ दे। मैन बात इतने महंगी गाड़ी ब्लैक कलर की खरीदा ना। भी पंखा चालू, अबे पंखे में बैठो बे। नहीं बे रुक दे। मरी जाए रे चमरा, डायनामो बनी बिजली अभी तक का। हम लोग को छोड़ अभी थे। SH1 SH4 अलग होता है। वही तो है, देख मेरी आईडी नीचे देखा नहीं लोड़ेगा ना। मैं वो आईडी नहीं यदि आईडी वाईडी तो मेरी तो स्कोर कहाँ लड़ी हुई है वो जो बीच में रोक डाल सबको दिखता बना तो बोड़ा मर जा बोले। हाँ भी मर जा जो बच्ची बोल पहले मार जब नहीं मार पाए तो लड़ाई के मौका की प्रूव है यमराज।
पिछावा से मार रही थी भैया। तो कम तो मैं देखा था। तो उसको तो सीखने के लिए गेम करना। रुक कोई मार के तब मारो अभी भी कहीं सेटिंग नहीं है ना। ये दौड़ भी भाग रहा है के साथ नाच। ओ टाइम होगा 5 3। ओ फिर गड़िया तो छोड़ जाए गड़िया जल्दी अबे गड़िए छुड़ाए थे तुझे। अबे इधर पसीने में तेरे को पसीना नहीं लग रहेगा हवे में चल रहे इधर आ भाई। इधर आ भाई हवे में चल रहे। अबे हवे में बैठना अबे उधर कोई नहीं है थे। इधर आया। अबे पानी मांगना आप लोग से पानी मांग। पानी मांगना बच्ची। पानी अब पिएगा जब वक्त खत्म हो गया। हालात बदल गए वक्त खत्म हो गया। अबे पानी मांग बच्ची गुप्ता कुल्ली पानी उतने के रखा हुआ है बे। हाँ पकड़ तुम भाई। इतना मस्त चल रहा है। रुक जा रहे थोड़ा मेरे को नाच ना। देख और है। और है। ओरिजिनल बंदा था वो। मैग लेना मैग। वाह इस साइड से करा है। और तीन किया। 3 जन को तो अभी तो इधर टच नहीं था। पागल हो गया। तेरा काम पूरा असाइनमेंट की चल नहीं हुई तो मैं ये अभी घर का कैसे था। सही देख रहा हूँ। कुछ नहीं मेरा देखा तुमने गाड़ी को ठीक है ना डिलीट करो किसी को नहीं। इसमें तो मिली नहीं क्यों चलो सामने ड्रॉप गिरा फिर हाँ ऐसी करा बस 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 चल। तो उसके बाद 1 नंबर का मेरे ख्याल
ड्रॉप टूटने से स्क्रीन नहीं खुलता। बस ये काम वाला मोबाइल है नहीं यूज अरे पूरा हाँ मैं कुछ बोले कौन सा गन तुम बोलोगे तो वो लोग की गोली थी। लो भाई ओम की गोली दे ओम की गोली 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 चल गाड़ी चला रुक जा रुक जा रुक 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 और चीज हो गया ना तेरा अरे अम्मन ओम से 5 गोली मारो तो गैंग मारो तो अबे आऊं रुक जाएगा मेरे को मार ग्रेनेड फेंक मेरे ऊपर मेरे को मार डाल अबे मार डाल दिया ग्रेनेड फेंक यार भाई मार डाल मैं मारना जल्दी ग्रेनेड फेंकना आ गया अबे अबे दे दूंगा अभी आईडी वाईडी कुछ नहीं डाल पाएगा अभी खाली पबजी मेरे को मत हाँ चलिए